السلام علیکم جی، آج ہمارے دوسرے دن کا سفر سٹارٹ ہوتا ہے جو کہ ناران سے لے کے جیل سیف الملوک تک۔ جیل سیف الملوک تک آپ کو تھوڑا سا میں گائیڈ کر دیتا ہوں۔ یہ ڈسٹینس ہے ٹوٹل تقریباً 12 کلومیٹر، اور یہ کمپلیٹ ایک جیپ ٹریک ہے۔ اور اس کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی اور انفارمیشن دے دوں کہ ناران بازار سے اگر ہم تھوڑا سا آگے جائیں تو دو رستے جاتے ہیں۔ ایک راستہ جاتا ہے بابو سر ٹاپ کی طرف، اور اگر ہم رائٹ ٹرن لیتے ہیں تو وہ راستہ جاتا ہے جھیل سیف الملوک کی طرف۔ چلے جی، ہم سفر اپنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہمارا جو آج کا سفر ہے وہ ہلکی سی بارش کے ساتھ شروع ہوا، جو کہ انتہائی خوشگوار منظر پیش کر رہا ہے۔ جھیل سیف الملوک کا جب یہ سفر شروع ہوتا ہے تو ہمارے لیفٹ سائڈ پہ آپ کو دریا نظر آئیں گے، اور رائٹ سائڈ پہ آپ کو پہاڑ نظر آئیں گے۔ اس سفر کی خاص بات یہ ہے کہ کبھی یہ دریا ہماری لیفٹ سائڈ پہ ہوتا ہے تو کبھی یہ رائٹ سائڈ پہ آ جاتا ہے، جو کہ انتہائی خوشگوار منظر پیش کرتا ہے۔ اس رستے میں کبھی آپ کو گرین ٹری نظر آئے گی، اور کبھی بہتا ہوا دریا نظر آئے گا، اور کبھی پہاڑ نظر آئیں گے۔ اس روڈ کی حالت انتہائی ناساز ہے، جب یہ نظارے آپ کو نظر آتے ہیں تو منہ سے سبحان اللہ نکلتا ہے، ماشاءاللہ۔ اس خوشگوار منظر کو دیکھ کے آپ کی روح تر و تازہ ہو جاتی ہے۔ سامنے کے جو پہاڑ ہیں انہیں بادلوں نے گھیرا ہوا تھا۔ اگر کبھی نارمل ویدر میں یہاں پہ وزٹ کرتے ہیں تو یہ پہاڑ جو ہیں وہ واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ ٹریفک آگے اس ٹائم جام ہو چکی ہے، وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ دوسری طرف سے آنے والی گاڑیوں کو رستہ دیا جاتا ہے، اور ایک طرف سے آنے والا جو روڈ ہے وہ بلاک ہوتا ہے، تو گاڑیاں یہاں پہ روک دی جاتی ہیں تاکہ دوسری طرف کی گاڑیاں جو ہے وہ گزر سکیں۔ جب دوسری طرف کا رستہ کلیئر ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر یہاں کا، یعنی رائٹ سائڈ کا یا پھر لیفٹ سائڈ کا، جو بھی رکے ہوئے ہوتے ہیں وہ ان کا سفر جو ہے شروع ہوتا ہے۔ ہماری گاڑی جو ہے اس ٹائم رک چکی ہے، وجہ اس کی یہ، اگر آپ یہاں رائٹ سائڈ پہ دیکھیں تو جو بھی ٹریفک ہے اسے کھولا گیا ہے تاکہ وہ گزر سکے۔ اس موسم میں سامنے کے جو پہاڑ ہے، اگر ویزیبلٹی اس ٹائم زیرو نہ ہو، بادلوں نے گھیرا نہ ہو، تو اس ٹائم جو سامنے کے پہاڑ ہیں نارمل ویدر میں وہ بہت ہی کلیئر نظر آتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم بادل، ٹریفک جو ہے وہ رائٹ سائڈ کی کلیئر ہو چکی ہے، اسی لیے اب ہمارا سفر جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو چکا ہے۔
रेस्टोरेंट है जिसकी एडवर्टाइजमेंट हर जगह पे आपको नज़र आएगी। बालाकोट से लेके चाइना बॉर्डर तक हर पहाड़ पे मून रेस्टोरेंट की आपको एडवर्टाइजमेंट ज़रूर नज़र आएगी। सामने की खूबसूरती आप देख सकते हैं जो कि हर वेदर में डिफरेंट होती है। इस वेदर में क्योंकि बादलों ने घेरा हुआ है तमाम पहाड़ों को, इसीलिए सामने कुछ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अगर नॉर्मल वेदर में आते हैं तो ये पहाड़ सामने क्लियर नज़र आते हैं। विजिबिलिटी यहाँ पे भी देख सकते हैं, हमारे जो लेफ़्ट साइड पे है एक ग्लेशियर है इस टाइम। हमारे साथ सफ़र करते हुए जो हमारे ड्राइवर भाई हैं जबील साहब, उनका कहना यही था कि जब भी ये रोड ब्लॉक होता है तो यहाँ जो लोकल लेबर है वही काम करती है, वही रोड जो है वो क्लियर करती है। यहाँ की जो लोकल गवर्नमेंट है उसमें इसका कोई हाथ नहीं है। जितने भी ड्राइवर हजरात हैं वो कुछ तावन करके, कुछ पैसे देकर यहाँ की जो लोकल लेबर है, जो लोकल मज़दूर है, उन्हें कुछ पैसे देते हैं ताकि उस रोड को क्लियर किया जा सके। साथ साथ सैफ़ अल-मुल्क का पॉइंट जितना करीब आ रहा था, बादल उतने ही गहरे होते जा रहे थे। इस रोड पे विजिबिलिटी इतनी कम हो चुकी है, हद नज़र इतनी कम हो चुकी थी कि सामने वाली बावली जीप भी मुश्किल से जमील भाई कितने की मिल जाती है ये गाड़ी? तेरह चौदह लाख की। तो यहाँ नॉन कस्टम पेड चल रही है, कस्टम पेड है? नंबर लगवाना पड़ता है, डेढ़ लाख की काफ़ी लगती है। डेढ़ लाख की कॉपी, सही। ये टायर कितने अर्से के बाद चेंज करवाने पड़ते हैं आपको? तीन चार महीने बाद चेंज, यानी एक सीजन चल जाता है। सैफ़ अल-मुल्क के पॉइंट पर पहुंचने के बाद पहाड़ों पे हर तरफ बादलों का राज है। इस मौसम की वजह से लोगों का रश इतना ज्यादा है कि पार्किंग के लिए जगह मिलना थोड़ी सी मुश्किल है। oh, no, no, no.
माशाल्लाह बहुत प्यारा बनाया, हाथ से बनाया सारा। कितने का दे रहे हैं आप? एक सौ का एक। जबरदस्त है। ये यहीं पे बनाती हैं कहीं? कौन सा फ्लावर है शिवा जी? कौन सा फ्लावर है? तेरे नाम नहीं आता मुझे। गाड़ी आ गई, उतरे। मोतिया का फूल है? नाम हमें भी नहीं आता। ये फ्रेश फ्लावर है या आर्टिफिशियल है? नहीं, अभी बना के लाए, फ्रेश है। अच्छा, ये जी है जी, फाइनली हम पहुंच गए हैं झील सैफल मलूक। ये झील सैफल मलूक जो स्टार्ट होता है, उससे पहले ये एक बाज़ार है। बाज़ार बहुत ही ज़बरदस्त बना चुके हैं, बाज़ार बहुत ही अच्छा बना दिया इन्होंने। अब ये देखिए, यहाँ पे सब चीज़ें आपको मिलेंगी। यहाँ भी आपको हर तरह की खाने की चीज़ें मिलेंगी। नहीं भाई, मैं कुछ नहीं कह रहा आपको, लेना है तो ले लो। Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see the ring your wrist is placed. और माउंटेन्स में और बिल्कुल पादलों से घिर चुका है। याद रहा सभी जगह तो इस टाइम मौसम बहुत चेंज होगा। इस टाइम आप क्लाउड से नज़र आ रहे हैं, पहाड़ों में विजिबिलिटी थोड़ी सी कम है। अगर आप नॉर्मल वेदर में आते हैं बहुत ऐसा सारे माउंटेन्स नजर आते हैं। इस टाइम अल्लाह की कुदरत, ये बादलों से पहाड़ सारे गिर चुके हैं। तो थोड़ी सी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है इस टाइम भी आते, जिसकी वजह से सांस थोड़ा सा आपको लेने में दुश्वारी होती है। वो साइड वो जो पहाड़ है, इसकी बिल्कुल वी शेप होती है। जैसे हम क्योंकि बादल हैं तो उस साइड के जो पहाड़ हैं वो नज़र नहीं आ रहे आपको। वापसी का सफ़र यहाँ से स्टार्ट हो चुका है। सीज़न की वजह से ड्राइवर हज़रात की तरफ से सिर्फ 1.5 से 2 घंटे का टाइम दिया जाता है, जो कि बहुत कम है। वापस जाने का दिल तो नहीं कर रहा, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। इस मजबूरी पे वो मशहूर कहावत याद आ जाती है कि हम मांगने तो नहीं आए थे, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। जिस तरह 75 साल में आपने हमारा साथ दिया है, आगे भी इसी तरह साथ देंगे, तो हम दिन रात मेहनत करके आपका कर्ज़ा वापस कर देंगे।
अब आप भी ये साथ देते हुए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करें।